इन दिलों पर भी जंग आ जाता है, जैसे कि लोहे के ऊपर पानी पड़ता रहे तो उसको जंग आ जाता है। पूछा गया फमाद जलाओ हा या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल हमारी तलवारों को जंग लगता, हम पॉलिश करते हैं, सैकल करते हैं, वो फिर चमक उठती है। तो दिल पर अगर जंग आ जाए तो उसका इलाज क्या है? दो चीजें फरमाई, कसरत और जिक्रिल मौत व तिलावतिल कुरान। दो काम करो कसरत से, मौत को याद रखो, यहां रहना नहीं है, जाना है।